नमस्कार, मेरा नाम मयंक त्रिपाठी है। मैं एनटीपीसी ऊंचाहार में टीचर हूँ गणित विषय का। और अभी 15 दिन पहले ही डॉक्टर साहब से मुलाकात हुई। फैटी लीवर की भी प्रॉब्लम थी मुझे। मेरा ट्राइग्लिसराइड और कोलेस्ट्रॉल मेरा 256 के आसपास था। ट्राइग्लिसराइड भी 166 के आसपास था। और काफ़ी प्रॉब्लम्स थी। वेट तो था ही था जिसकी वजह से था। स्नोरिंग की भी प्रॉब्लम बहुत अच्छी थी। 15 दिन की अद्भुत दवा का ये परिणाम रहा कि मेरा वेट भी कम हुआ है, मोशन में भी मुझको काफ़ी रिलायबल फायदा है और स्नोरिंग में मुझे अद्भुत लाभ दिख रहा है। और मेरा परिवार भी मुझसे ये कह रहा है कि नहीं, सच में आपकी अब नाक बजना बंद हो गई है। और लीवर फंक्शन में तो काफ़ी इम्प्रूवमेंट है ही है। डॉक्टर साहब का अच्छा एकदम अद्भुत नज़रिया है। हम सभी लोगों से प्रार्थना करेंगे कि अगर ऐसा किसी के साथ है जरूर कंसल्ट करें। बहुत ही शॉर्ट नोटिस में डॉक्टर साहब बहुत ही इजीली अवेलेबल भी हैं और बहुत अच्छी दवाएं हैं, काफ़ी इफेक्टिव हैं।